बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों सुनते कानों, इरफान अमजद का अस्सलाम वालेकुम। सब तारीफ़ें उस अल्लाह की जो दिलों के भेद जानता है, जिसके कब्ज़ा में आपकी और मेरी जान है। उम्मीद करते हैं कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो आज हम निकले हैं बारिश में, क्या लेने जा रहे हैं? मेडिसिन। तो अभी हम पहुंच गए हैं चेक पोस्ट आर्मी की उधर। पहली बार ये बची शाबा। पहले किधे करो पहले को टाइम नहीं लगना, को टाइम लगना यार। एक वो जा रही है कार, सब कुछ रेडी कर दिया। वो भी सर असी उस वास्ते पीछे बैठ रहे हैं। क्या आती है? ठीक है। यहाँ पे बारिश ही बारिश है, ये देखो। चलिए चलो। आया, आज तो बहुत बारिश हो रही है। अब मेडिसिन लेके आए हैं ना एक जगह से, अब दूसरी जगह पर जा रहे हैं मेडिसिन लेने। आपने भी लेनी है? क्या हुआ आपको? खांसी हो रही है? अच्छा चलो, ऊपर तो देखना, इधर मेरी तरफ। बारिश में मज़ा आ रहा है तो नहाइए बारिश में। अभी नहीं लगता, नहीं बोलते हैं मुंह से। हाँ जी, यहाँ पर मैंने पेपर दिए थे। और इधर ना एक पकौड़ों वाले हैं, वो बहुत मज़े के पकौड़े हैं। अगे तो इतने ही होंगे हैं ऐसे जगह पे, हूँ है ही नहीं। नहीं है आज, है नहीं चौंक दे आहो पकौड़े छली वाला है, छली वाला। इधर ना वो आगे एक ना वो बड़ा होता था घड़ा, उसके अंदर था पानी, बहुत बड़ा होता था। उधर से हम ठंडा पानी निकाल के पीते थे। ये वाले दरख्त के नीचे, ये मोटे दरख्त के नीचे, इस दरख्त के नीचे। ये सारा फेडरल स्कूल है, ये वाला इस साइड पे। और ये वाला आपका स्कूल? नहीं, हमारा स्कूल दूसरी साइड पे था। ये सब बेच दी हुई है इन्होंने, आर्मी वालों ने ज़मीन। हम इधर से जाके ऊपर को जाके इधर टैंकी के नीचे वो ना शहद की बड़ी बड़ी सी मक्खियाँ होती थी, वो लगता हकदार है कि नहीं है? लालो लाल क्या ये एक टैंकी आने लगी है ना इधर। उस टैंकी के ना साथ में ना हनी बी ने अपने घर बनाए होते थे। मुझे अपने घर बनाए होते थे, उसके नीचे बहुत बड़े छाते लगे होते थे इधर, बहुत बड़े बड़े।
ਇੱਥੇ ਕਿੱਥੇ ਪੂਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਰਵਿਸਿਜ਼ ਕਲੱਬ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨਾ ਪੂਲ पीछे यहाँ पर तो बहुत बहुत जैसे भी स्कूल में फौजी थे ये तो वहाँ पर यहाँ पर भी उसके बहुत सारे लगे हुए हैं। ये सब आर्मी वालों ने ना बेच दिए हुए हैं बाबा लेकिन मेरे स्कूल जिस निकले हैं कहाँ पर है? पापा जॉन्स के पास वेलफेयर शॉप पे निकल आए हैं बकवास की है आइसक्रीम पिज्जा फास्ट ओ आइसक्रीम वाले स्वीट क्रो हाँ जी हाँ लाला जॉन लाला सन बाबा ये वाली दुकान है तो बहुत अच्छी है। ਇਹ ਵੇਖਿਓ ਲਾਲਾ सन ਤੇ ਵੇਖ लल्ला कहाँ है? ਤੇ ਵੀ ਹੈ लल्ला सर ਵੈਲਫੇਅਰ ਸ਼ਾਪ ਬਣਾਈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ चलो जी हम निकल आए हैं सामने आके बड़ी मजेदार है। अनाया कितना मज़ा आया आपको बहुत मजा बहुत मज़ा आया तो अभी आप सीट पे क्यों नहीं बैठे हुए थकी हुई ये पार्क भी नहीं खुला कोरोना की वजह से ना सारा देखो घास कितना बड़ा बड़ा हो शाबा जी तो दोस्तों बारिश का व्लॉग ये कैसा रहा उम्मीद करता हूँ कि आप दोस्तों को पसंद आया होगा अल्लाह ताला मेरी बेटी को और मेरी वाइफ को सेहत दे अल्लाह ताला सब बीमारों को शिफाए कुल्ली अता फरमाए तो हम पहुँच गए हैं जनाब घर इसी दुआ के साथ आज का व्लॉग करते हैं जी ख़त्म इरफान अमजद को और इनाया इरफान को दे इजाज़त अपना और अपने चाहने वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़ आसमां तेरा मेरा हुआ ख्वाब की तरह धुआं धुआं आसमां तेरा मेरा हुआ सांस की तरह रुआं रुआं हो जाए जहाँ तू जाए पाए मुझे ही पाए साए ये मेरे है तुझ में समाए सैयारा मैं सैयारा सैयारा तू सैयारा सितारा